भाई लास्ट वीडियो देखिए। भाई देखिए गाय का दूध का मक्खन बना रही है दादी, ले जा रही है दादी बाजार में बेचने। भाई देखिए मक्खन बेच रही है। भाई देखिए पूरा मक्खन बिक गया, इतना अच्छा है। भाई देखिए शॉप खोल ली मक्खन का। भाई देखिए तभी चाय बना रही है तभी आग लग जाता है। भाई देखिए गाय लगा रही है लेकिन